रियलमी यूजर का सबसे बड़ा डिमांड जो था वो इंटरनल ऑडियो को लेकर के था। जब तक कि रियलमी यूआई अपडेट नहीं आया था ये फीचर हमारे फ़ोन में बिल्कुल भी नहीं था। बट रियलमी यूआई अपडेट के बाद हमारे फ़ोन में अब इंटरनल ऑडियो रिकॉर्डिंग सिस्टम हो चुका है। जी हाँ, जो लोग पबजी खेलते हैं उनके लिए सबसे बड़ी ज़बरदस्त न्यूज़ है कि अब आप इंटरनल ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। और साथ ही जो लोग स्क्रीन रिकॉर्ड करके वीडियो वगैरह अपलोड करते हैं यूट्यूब पे, तो उनके लिए भी ज़बरदस्त बात है कि अब आप इंटरनल ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। और साथ ही जो फ्रंट कैमरा है उसे ऑन करके रिकॉर्ड कर सकते हैं फेस कैम करते हुए। तो ये बहुत ही कमाल की फीचर है। तो किस तरह से काम कर रहा है ये फीचर और कैसे करना है उसी के बारे में हम यहाँ पे आपको जानकारी देने वाले हैं। तो हाय, मैं हूँ संतोष और आप देख रहे हैं टेक्नो अड्डा। ये इंटरनल रिकॉर्डिंग वाला जो नया फीचर है इसे स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर में डाल दिया गया है। जी हाँ, जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग था उसी के अंदर में इंटरनल और एक्सटर्नल ऑडियो वाला सिस्टम दिया गया है। लेकिन पहले आप जब सेटिंग में जाते थे डायरेक्ट आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग मिल जाता था। लेकिन अब क्या है, इस अपडेट में कुछ बग है, इस कारण यहाँ पे आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग सेटिंग के अंदर में नहीं दिखता। और जो मेरे में अभी वर्जन है उसे भी आप देख सकते हैं, C.02 वाला लेटेस्ट वर्जन है। 2 अपडेट अभी आ चुके हैं रियलमी यूआई के ऊपर में, और ये वाला जो वर्जन है C.02 वाला वर्जन है। तो अभी सेटिंग में आपको नहीं दिखता है, लेकिन जैसे ही आप नोटिफिकेशन पैनल डाउन करेंगे तो यहाँ आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग सेक्शन दिख जाता है। अगर नहीं दिखता है तो यहाँ पे क्लिक करके आप एडिट में जा सकते हैं और यहाँ पे आपको जरूर से दिख जाएगा। तो यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग है, इसे आपको बस होल्ड एंड प्रेस करना है तो आपका जो रिकॉर्डिंग सेक्शन है खुल जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं 2 सिस्टम दिए गए हैं। जी हाँ, एक है रिकॉर्ड माइक्रोफोन साउंड और दूसरा है रिकॉर्ड सिस्टम साउंड। जी हाँ, दोनों एक साथ आप रिकॉर्ड नहीं कर सकते हैं, लेकिन हाँ, अगर आप इंटरनल रिकॉर्ड करेंगे तो एक्सटर्नल रिकॉर्ड नहीं होगा, और एक्सटर्नल रिकॉर्ड करेंगे तो इंटरनल नहीं होता है। अभी मुझे लगता है बग है, बट मैं उसे अभी आपको टेस्ट करके भी दिखा दूंगा। साथ ही जो रिजोल्यूशन है वो देख वीडियो रिजोल्यूशन आप देख सकते हैं, हाई पे देख सकते हैं इतना है, मीडियम पे इतना है, और 480p पे कितना mbps आपका जगह लेगा वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। जितना लंबा वीडियो होगा उसके अनुसार से आपका साइज बड़ा होगा। और डिस्प्ले ओरिएंटेशन भी आप देख सकते हैं क्या क्या दिया गया, किस तरह से आप रखना चाहते हैं, फॉलो सिस्टम या फिर वर्टिकल रिकॉर्ड करना है तो वर्टिकल कीजिए, हॉरिजॉन्टल करना है तो हॉरिजॉन्टल। और साथ ही यहीं पे आप देख सकते हैं जो ऑप्शन है वो फ्रंट कैमरा वाला ऑप्शन। तो जब भी आपको रिकॉर्डिंग करना हो, आप चाहते हैं कि आपका फ्रंट कैमरा रिकॉर्डिंग के समय काम करे, तो इसे इनेबल कर दीजिए, तब जाकर के आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे दिया गया रिकॉर्ड स्क्रीन टैप्स, अगर जहाँ टच वच कर रहे हैं अगर उसे भी रिकॉर्ड करना है इसे इनेबल कर लीजिए, वरना मेरा सजेशन है भाई साहब इसे डिसेबल ही कर दो। अगर आपको ज़रूरत नहीं दिखता है तो बिल्कुल भी इसे इनेबल मत करिएगा। तो यहाँ हम सबसे पहले अभी जा रहे हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग स्टार्ट करके आपको दिखाने वाले हैं। पबजी भी टेस्ट करके दिखा देंगे पबजी में कैसी ऑडियो आ रही है। तो यहाँ स्क्रीन रिकॉर्डर पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो नया यूआई आप देख सकते हैं आपको आ जाता है स्क्रीन पे। तो इस पे यहाँ पे ऊपर पे क्लिक करना है और आपका रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाता है। और वहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा फेस है, वो फेस कैम देख सकते हैं, ये वाला है फेस कैम। तो अगर आपको कोई वीडियो रिकॉर्ड करना है यूट्यूब वगैरह पे डालने के लिए, कहीं पे डालने के लिए, फेस के साथ रिकॉर्डिंग हो तो आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब ये ऑप्शन आपके लिए अवेलेबल है। और अब मैं आपको ये जो रिकॉर्ड हुआ है वो चीज़ आपको सुना देता हूँ कि क्वालिटी किस तरह से मिल पा रही है। तो ये वाला रिकॉर्डिंग जब आप सुने होंगे तो एक जरा भी ऑडियो आपको नहीं दिखा होगा। यहाँ जो रिकॉर्डिंग हो रहा था वो इंटरनल ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा था, और हमने यहाँ पे इंटरनली कुछ भी काम नहीं किया तो वो ऑडियो रिकॉर्ड नहीं हुआ। एक्सटर्नल माइक बिल्कुल भी काम नहीं करता है जब आप इंटरनल कुछ भी रिकॉर्ड करते हैं। इसे जब मैं ऑन करूंगा तब जाकर एक्सटर्नल ऑडियो रिकॉर्ड हो जाता है। तो यहाँ पर मैं एक बार फिर से आपको गेम प्ले का रिकॉर्ड दिखा देता हूँ। अभी मैंने एक्सटर्नल माइक ऑन करा है, तो जब मैं बकबक करूंगा तो मेरी भी ऑडियो जाएगी, लेकिन गेम की ऑडियो नहीं आती है। और फिर मैं अगर उसी चीज को ऑफ करके इंटरनल ऑन करूंगा तो इंटरनल ऑडियो आपको सुनाई देगा। ये चीज मुझे समझ नहीं आ रहा है कि दोनों एक साथ क्यों नहीं हो सकता। Cover me! Team match, let's go. हाँ, मैंने तो ऑन कर रखा है एक्सटर्नल, सिर्फ इंटरनल नहीं। तो देखते हैं। मैंने ईयरफोन नहीं लगाया है, तो आई होप कि दोनों ऑडियो रिकॉर्ड हो। और जब ईयरफोन लगाऊंगा तो वो भी आप देख लेना तो ऑडियो कैसी मिल रही है, Team match, let's go. आप सुन सकते हैं यहाँ से। तो अब हम क्या करते हैं, ईयरफोन लगा लेते हैं और आपको सुनाते हैं ऑडियो कैसा है। तो अब मैंने ईयरफोन लगा लिया है और देखते हैं कि किस तरह का रिकॉर्डिंग हमें सुनने को मिलता है। कतई भाई साहब, मेरा तो आधा डिस्प्ले कैमरे नहीं चेक रख।
तो यहाँ पे हमने आपको दो प्रकार की ऑडियो सुना दी है कि अगर आप एक्सटर्नल रिकॉर्ड करते हैं तो किस तरह से ऑडियो मिलता है, और इंटरनल अगर आप साउंड रिकॉर्ड करते हैं तो किस तरह का मिलता है। बेसिकली यही हो रहा है कि अगर आप इंटरनल ऑडियो रिकॉर्ड करना चाह रहे हैं तो आप एक्सटर्नल एक जरा भी ऑडियो रिकॉर्ड नहीं कर सकते, एक जरा भी नहीं। बट अगर आप एक्सटर्नल ऑडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं और चाहते हैं कि इंटरनल भी रिकॉर्ड हो तो वहाँ पे हो रहा है। लेकिन अगर आप ईयरफोन यूज कर रहे हैं तो वहाँ पे जो ऑडियो आउटपुट है बहुत ही कम है इंटरनल वाली। तो अगर इंटरनल वाली ऑडियो थोड़ी बढ़ जाती है उस जगह पे तो गजब का जो है इम्प्रूवमेंट हो जाएगा। और अगर आप लाइव स्ट्रीम सोच रहे हैं तो जो आपको सैंपल दिखाया हमने एक्सटर्नल प्लस माइक्रोफोन वाला, सेम उतना ही आपको ऑडियो मिलता है। जी हाँ, इंटरनल ऑडियो मैंने इस फ़ोन से लाइव करके चेक कर लिया है तो ऑडियो आउटपुट जो है बहुत ही कम रहता है इंटरनल, प्लस जो आपका एक्सटर्नल ऑडियो रहता है उसका लाउडनेस ज़्यादा रहता है, इंटरनल ऑडियो बहुत ही कम रहता है। तो ये था हमारा टेस्ट Realme 3 Pro का इंटरनल और एक्सटर्नल वाला। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो जरूर से वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। कुछ भी पूछना अभी भी इस फोन से रिलेटेड तो जरूर से कमेंट में लिखिएगा। और अगर इसी तरह के Realme से जुड़े वीडियो आपको देखते रहना है, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी दबाना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आपसे विदा लेते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत एंड टेक केयर।